बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा। होपफुली आप ठीक होंगे, अच्छी पढ़ाई कर रहे होंगे, अच्छे लेक्चर सुन रहे होंगे, एंड होपफुली यू विल बी इंटैक्ट विद योर स्टडीज़। सो एज वी हैड कंप्लीटेड द प्रीवियस यूनिट, दैट वाज व्हाट यू डू इज़ व्हाट यू आर, एंड आई हैड ऑल्सो अपलोडेड द नोट्स ऑफ द वाइट लैम। ओके, was it white lamb or some other chapter, let me confirm first. I had uploaded, and surely you would have just gone through it and you would have got the point. I think it was the white lamb. Okay, मैंने वाइट लैम के क्वेश्चन आंसर भेजे थे, आप लोगों ने पढ़े भी होंगे। आप लोगों ने यू हैव टू फोटो कॉपी इट बाई योर सेल्फ बेटा। ओके, नो वन विल बी देयर टू लेट यू टू हैव अ फोटो कॉपी ऑफ इट। यू हैव टू डाउनलोड इट एंड यू हैव टू फोटो कॉपी इट बाई योर सेल्फ। सो आर टुडेज यूनिट इज यूनिट नंबर 18। वी हैव टू स्टार्ट, वी हैव टू कमेंस दिस यूनिट, एंड दिस इज द पोएम। ओके, वी हैव द पोएट एडगर एलन पोज पोएट्री, द पोएम अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम। बहुत खूबसूरत पोएम है बेटा, अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम, एक ख्वाब में एक ख्वाब है, अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम। वॉट अ ग्रेट टाइटल ही इज सिलेक्टेड फॉर हिज पोएट्री। अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू लेट यू नो अबाउट एडगर एलन पो। बेटा, ही वॉज एक्चुअली एन अमेरिकन राइटर, एडिटर, एंड ही वॉज अ लिटरेरी क्रिटिक एज वेल। So what happened, he belonged to American Romantic movement, okay, and he was considered as the central figure of American Romantic movement, and A Dream Within a Dream is a masterpiece of it. Iska ek masterpiece consider kiya jata hai, shahkar hai ye, uski well known poetry mein se ek poem hai, A Dream Within a Dream. Before going to the poem, I would like to explain something to you. Beta, is poem mein actually the poet is depressed, frustrated, depressed about life. Ab kehta kya hai? First stanza mein beta, hamare paas we have 11 lines, and then in the second one we have 13 lines. Okay. So in the first stanza, he talks about a beloved, a close who was very close to Edgar Allan Poe, and he's talking about him when he was parting from him, okay, when he was bidding goodbye to him, and he was depressed, he was disappointed, and then he says a dream within a dream. Kehte nothing is, he talks about the transience of life, जिंदगी की जो आरजी, जो टेम्परेरीनेस है, जो ट्रांजियंस है, उसके बारे में बात करते हैं बेटा। कहता है कि ड्रीम विद इन अ ड्रीम, लाइफ इज ऑल्सो अ ड्रीम। How life is also a dream, he says ke a life is also a dream just because everything that we have in this life is beta just has come to an end. Nothing is everlasting, everything has to come to an end. So kya kehta hai, he says, he talks about her, his beloved, his intimate, his close, whosoever was close to him, he talks about him, and he thinks that now he is departing, whatever the time we have spent together, it has come to an end. So it means life is transient, it's temporary, it's short, its very existence, he just questions the very existence of life, that it's a dream. As dream comes to an end after a specific time, life, so is the life, everything that is in it has to come to an end, it has to end. Okay, and then in the second stanza, he talks about the reality and time. No one had grasp over reality and time, though one considers it, one accepts it or not, it has to be in this way. So क्या कहता है, he uses the metaphor of sand when he takes a handful of sand, and when he wants to grip it, he is unable to grip that, and then he compares that sand to the life. उस जिंदगी के साथ उस sand को बेटा compare करता है, and what he says, he is of the opinion that as this sand doesn't stop, we cannot stop this sand, we cannot hold of it, so is the life. All the realities and time has to go away. Time flies, it waits for none. He says, it's a dream within a dream.
द टाइम वी हैव स्पेंड टुगेदर इट्स लाइक अ ड्रीम इट हैज कम टू एन एंड देर इज नो मोर सच मोमेंट्स दैट आई हैड विद माई बिलवड विद माई क्लोज विद माई इंटीमेट फ्रेंड्स इट हैज कम टू एन एंड नाउ सो बेटा इसको कंपेयर करता है लाइफ को अच्छा आयरॉनिकली जिंदगी के बारे में हमें क्या बताता है उस सैंड के बारे में कहता है कि जिस तरह जिंदगी जिस तरह ये रेत को हम मुट्ठी में कैद करके नहीं रख सकते हम जिंदगी को भी इस तरह के कैद करके नहीं रख सकते वक्त गुजर जाता है रियलिटीज़ जो है वी हैव टू एक्सेप्ट दोज रियलिटीज़ अब इसमें टोन उसकी कैसी है बेटा डिप्रेसिंग सी टोन है ही इज़ डिप्रेस्ड जस्ट बिकॉज ऑफ दीज हार्श रियलिटीज ऑफ लाइफ एंड ही टॉक्स अबाउट आयरॉनिकल क्या कहता है जो चीज़ रीडर्स को बेटा फैसिनेट करती है वो क्या है ही टॉक्स ऑफ ड्रीम एंड ड्रीम लाइक सिचुएशंस देखें जब वो हमें फर्स्ट स्टैंजा में ये बताता है कि द टाइम दैट आई स्पेंड विद माय बिलवड विद माय क्लोज फ्रेंड इट हैज़ पास्ट सो इट्स लाइक इट्स जस्ट लाइक अ ड्रीम कि जैसे ड्रीम ख़त्म हो गई तो ये जिंदगी की ट्रांजियंस पे बात करता है ट्रांजियंस पे टेम्परेरीनेस पे बात करता है कि ये जिंदगी का जो वक्त है ये भी ख़त्म हो जाना है हम गो के एक्सेप्ट करें या ना करें वट एवर ओपिनियन वट एवर परसेप्शन वी हैव गॉट इट हैज़ नथिंग टू डू विद रियलिटी विद टाइम सो वट ही सेज नाउ लेट्स कम टू द पोइम आप बेटा पोइम की तरफ आते हैं यू माइट हैव गॉट द वेल आइडिया अबाउट द पोइम वट ही सेज ओके द अल्फाबेट्स दैट यू आर सीइंग ऑन द राइट कॉर्नर ऑफ द पोएम इज राइम स्कीम ऑफ द पोएम ओके बेटा दिस आई हैव रिटन हियर ए ए ए दीज आर दिस इज द राइम स्कीम ऑफ द पोएम सो लेट अस फर्स्ट रीड द पोएम व्हाट ही सेज अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम बाय एडगर एलन पो He says, take this kiss upon the brow and imparting from you now thus much let me avow you are not wrong who deem that my days have been a dream yet if hope has flown away in a night or in a day in a vision or in none is therefore the loss less gone all that we see or seem is but a dream within a dream wow great so let's come to the next stanza what he says I stand amid the roar of a surf-tormented shore and I hold within my hand grains of the golden sand how few yet how they creep through my fingers to the deep while I weep O God can I not grasp them with a tighter clasp O God can I not save one from the pitiless wave is all that we see or seem But a dream within a dream. This was the poem, beta. We have done the reading of it. So let's critically analyze the poem. Acha. In this whole poem, the poet has used extended metaphor. How? अब एक्सटेंडेड मेटाफर कैसे बेटा एज आई टोल्ड यू अ मेटाफर इज अ कंपैरिजन बिटवीन टू थिंग्स सो हाउ इट इज़ एन एक्सटेंडेड मेटाफर इन द पोइम अब एक्सटेंडेड मेटाफर इस तरह है दैट थ्रू आउट द पोइम द पोएट हैज कंपेयर्ड लाइफ विद अ ड्रीम ही टॉक्स ऑफ लाइफ एंड ही कंपेयर्स इट विद अ ड्रीम ही जस्ट सेज टू अस ही कन्वेज टू अस दैट लाइफ इज लाइक अ ड्रीम एज ड्रीम बिकम्स ओवर सो इज द ट्रांजियंस ऑफ लाइफ is just related to dream जैसे एक ख्वाब ख़त्म हो जाता है वो गुजर जाता है इसी तरह कहते हैं लाइफ भी ऐसे ही है सो इन दिस वे वी कैन से दैट ही हैज़ यूज एन एक्सटेंडेड मेटाफर थ्रू आउट द पोइम थ्रू आउट पूरी पोइम में हमें ये मेटाफर एक्सटेंड हुआ हुआ नजर आता है हमें सारी पोइम में ये कंपेरिजन नजर आता है लाइफ ए ड्रीम का सो वट ही सेज लेट्स ट्रांसलेट इट टेक दिस किस अपॉन द ब्रो कहता है अपने माथे पे ब्रो कहते हैं फोर हेड को बेटा कहता है अपने माथे पे मुझे इसको चूमने दो इसका बोसा लेने दो एंड इन पार्टिंग फ्रॉम यू नाउ कहता है कि अब मैं तुमसे जुदा हो रहा हूँ नाउ ही इज टॉकिंग ऑफ व्हाट अ बिलवड अ क्लोज फ्रेंड अ समवन हु वाज इंटीमेट हु वाज क्लोज टू हिम सो उसे कहते हैं दस मच लेट मी अवो अब कहता है अब मुझे ये अलल ऐलान तस्लीम करने दो इसका एतराफ़ करने दो अवो मीन एतराफ़ करने दो किसका बेटा
यू आर नॉट रॉन्ग हु डीम, कहता है तुम गलत नहीं हो, तुम मुझसे जुदा हो रहे हो. हु डीम, हु थिंक्स सो, हु परसीव सो, कौन ऐसा सोचता है कि तुम गलत हो. दैट माई डेज हैव बिन अ ड्रीम, लेकिन कहते हैं तुम्हें तो मुझसे जुदा होने इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं. दैट माई डेज हैव बिन अ ड्रीम, मेरे तो ये दिन थे ये तो ख्वाब की तरह थे, ये गुजर गए हैं. नाउ दीज आर ओवर. व्हाट ही सेज, येट इफ होप हैज फ्लोन अवे, येट इफ द होप हैज वैनिश्ड, इट हैज सीज्ड. कहता है अगर उम्मीद ही खत्म हो जाए, उम्मीद ही दूर चली जाए, उड़ जाए, इन अ नाइट और इन अ डे, रात में या दिन में, इन अ विजन और इन नन, या कहता है जब हम कुछ चीज सोचते हैं, हमारा विजन है, उसमें हमें उम्मीद ही ना हो, तो फिर कुछ नहीं है. इट इज देयर फॉर द लेस गॉन, तो कहता है फिर तो जिंदगी कुछ नहीं रहती. ऑल दैट वी सी और सीम, कहता है ये जो तमाम हमने देखा है, ये जो रियलिटी है हम जिसको देख रहे हैं, इज बट अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम. कहता है ये जो लाइफ है बेटा, कहता है हम ये जो गुजार रहे हैं, ये जो लम्हे, ये जो वक्त हमारा आपस में गुजरा है, ये जो हम एक दूसरे के साथ थे, इज बट अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम, ये तो एक ख्वाब था. कैसे, इट हैज नाउ वैनिश्ड, ये सब खत्म हो गया. टाइम हैज फ्लोन अवे, टाइम हैज ओवर, इट हैज कम टू एन एंड, ऑल दोज मोमेंट्स दीज हैव कम टू एन एंड, अब ये सब कुछ खत्म हो गया है. देर इज नो मोर, देर इज नथिंग लॉन्ग लास्टिंग, कुछ भी ऐसी चीज नहीं है जो सदा उम्र, जिसने हमेशा रहना है, विच वॉन्ट बी एंडेड, ऐसी कोई चीज नहीं है जो कभी खत्म नहीं होगी. नो, दिस इज द रियालिटी, दिस इज द टाइम दैट कम्स टू एन एंड. सो दिस इज द ट्रांजियंस ऑफ लाइफ, ये जिंदगी का एग्जिस्टेंशियल जो एस्पेक्ट है, एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ की, एक ऐसी ट्रांजियंस है, ये टेम्प्ररी है बेटा, ये आरजी है, हर एक चीज में खत्म हो जाना है. सो ही टॉक्स ऑफ दैट. सो व्हाट ही सेज, आई स्टैंड अमिड द रोर, कहता है मैं तो उस धाड़ में, उस शोर के दरमियान में, अमिड, बिटवीन, इन बिटवीन खड़ा हूं, ऑफ अ सर्फ टॉर्मेंटेड शोर. सर्फ टॉर्मेंटेड शोर क्या होता है बेटा, कि डिस्टर्ब शोर है, जहां पे शोर है उस किनारे पे, कहता है मैं तो खड़ा हूं जहां पे शोर है. एंड व्हाट ही सेज, एंड आई होल्ड विद इन माई हैंड, और कहता है मैंने अपने हाथों में उठाई हुई है ग्रेन्स ऑफ द गोल्डन सैंड. ये इमेजरी है बेटा, कितनी खूबसूरत इमेजरी यूज करता है, एलिट्रेशन भी है इसमें. अच्छा, ये मेटाफर की भी एग्जांपल है. कहता है ग्रेन्स ऑफ द गोल्डन सैंड, कहता है मैं उस सुनहरी रेत को अपने हाथों में उठाए हुए हूँ. हाउ फ्यू येट हाउ दे क्रीप, कहते हैं ये मेरे हाथ में कितनी कम रह गई है. येट हाउ दे क्रीप, किस तरह, कहते हैं इस रेत के जर्रे जो हैं वो मेरे हाथों से सरक रहे हैं, क्रीप कर रहे हैं, मेरे हाथों से गिर रहे हैं. वैसे क्रीप कहते हैं रींगने को, ठीक है. थ्रू माई फिंगर्स टू द डीप, कहते हैं मेरी हाथों से ये गहराई में जा रहे हैं समुंदर की, गिर के, ठीक है. वाइल आई वीप, कहता है मैं हेल्पलेस हूँ, मैं चिल्ला रहा हूँ, मैं रो रहा हूँ. अब इसको रिलेट करता है लाइफ से, कहता है लाइफ जो है, ये जो ऑल द रियलिटीज ऑफ लाइफ वी कम अक्रॉस इन आर लाइवलीहुड, हम अपनी ज़िंदगी में जो खुशियाँ होती हैं, जो गम होते हैं, जो रियलिटीज़ होती हैं, उनसे हमारा सामना होता है. कहता है बेटा हम रो रहे होते हैं लेकिन वक्त गुजर रहा होता है, वी कांट ग्रिप दैट टाइम, हम उस वक्त को रोक नहीं सकते, उन रियलिटीज़ को, उन हार्श रियलिटीज़ को वी हैव टू एक्सेप्ट, ठीक है. देर इज नो अदर वे, वी हैव टू जस्ट एक्सेप्ट दैट रियलिटी, हमें उस रियलिटी को एक्सेप्ट करना होता है. सेम इज द केस, अब उसको क्या कहता है, उसको रिलेट करता है इस सैंड को, उस लाइफ से, उन रियलिटी से, टाइम से रिलेट करता है. कहता है हाउ फ्यू येट हाउ दे क्रीप थ्रू माई फिंगर्स टू द डीप वाइल आई वीप, कहते हैं मैं रो रहा हूँ, मैं अफसरदा हूँ, उदास हूँ, चिल्ला रहा हूँ, लेकिन ये सैंड मेरे हाथ में ग्रिप नहीं हो रही, आई कैनॉट गेट होल्ड ऑफ इट, मैं इसको रोक नहीं पा रहा, ये मेरे हाथ से चलती जा रही है. सो इज द एग्जाम्पल ऑफ टाइम बेटा, कि वक्त अच्छा है बुरा है आप एक्सेप्ट करते हैं रियलिटीज को, नहीं करते. टाइम हैज़ टू पास, वक्त नहीं गुजरना, वक्त गुजरता जाता है, ठीक है. सो ही रिलेट्स दोज एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ. दिस शोज द ट्रांजियंस ऑफ लाइफ, ट्रांजियंट नेचर ऑफ लाइफ, जिंदगी का जो ट्रांजियंट, जिंदगी की जो ट्रांजियंट नेचर है, जो आरजीपन है, इससे हमें राइटर डिनोट करता है, उसको रिलेट करता है. सो व्हाट ही सेज, ओ गॉड कैन आई नॉट ग्रेस्ट, अब क्या कहता है
कि मैं इस लाइफ को अभी ग्रेस्प नहीं कर सकता, क्या मेरी इस पर कोई ग्रिफ्ट नहीं है, मैं इसको रोक नहीं सकता, मैं इसको पकड़ नहीं सकता. देन विद ओ गॉड कैन आई नॉट ग्रेस्प देम विद अ टाइटर क्लैस्प. क्लैस्प कहते हैं ग्रिप को बेटा, ग्रेस्प को, टू टाइटली होल्ड समथिंग. कहता है कि अब अल्लाह पाक से यानी गॉड से अल्लाह को एड्रेस कर कहता है अब यहाँ पे क्या है बेटा, यहाँ पे फ्रस्ट्रेशन है, ठीक है, यहाँ पे नाकामी है उसकी, आप कह लें या आप कह लें कि यहाँ पे वो बिल्कुल नाकाम हो जाता है, थक जाता है. और क्या कहता है पोइट, क्या कहता है कि ओ गॉड कैन आई नॉट ग्रेस देम विद अ टाइटर क्लैस्प. कहता है मैं इस इन रेत के जर्रों को रोक ही नहीं सकता. अब लाइफ पे अगर इसको रिलेट करें तो कहता है ये जिंदगी मेरे हाथ में नहीं है, मैं इसका कुछ नहीं कर सकता. मैं इन रियलिटीज को किसी तौर एक्सेप्ट करता हूं लेकिन इनको मैं चेंज नहीं कर सकता, मैं इसको ग्रेस्प पे, इस पे कोई ग्रिप नहीं है मेरी. सो ही सेज ओ गॉड कैन आई नॉट सेव वन फ्रॉम द पिटीलेस वेव. कहता है मैं अपनी जिंदगी का ये जो अलमिया है, ये जो दुख है, जो मैं ये वो टाइम विच आई डोंट वॉन्ट टू लूज, क्या मैं इसको दोबारा से रिटेन नहीं कर सकता, प्रिजर्व नहीं कर सकता, ठीक है. सो ये लाइफ की ट्रांजियंस पे बात कर, ट्रांजियंट नेचर ऑफ लाइफ पे बात कर रहे हैं. कहता है जिंदगी कैसी है, जिंदगी आरजी है. यू डोंट हैव एनी ग्रिप ऑन टाइम, यू डोंट हैव ग्रिप ऑन एनी रियलिटी, यू हैव टू एक्सेप्ट इट एज दे आर, जैसी वो रियलिटीज हैं यू हैव टू एक्सेप्ट इट. और लास्ट में बेटा फिर लाइन रिपीट करते हैं, इज ऑल दैट वी सी और सीम, लेकिन यहां पे क्वेश्चनिंग टोन है, इज ऑल दैट वी सी और सीम, ये जो कुछ हमें नजर आता है या ये जो कुछ हम देखते हैं, बट अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम, क्या ये ख्वाब है, ये एक शराब है कि एक वक्त तक हमारे पास एक वक्त होता है, एक वक्त तक हम किसी चीज को महसूस कर सकते, उसके बाद उसने खत्म हो जाना है. इज इट सो बेटा, ये रेफ्रेन जिसकी है, अगर आप फर्स्ट इफ यू गो टू द लास्ट लाइन द फर्स्ट स्टंजा, देन यू विल सी द सेम लाइंस. एंड देन आफ्टर सर्टन इंटरवल ऑफ टाइम, आफ्टर सर्टन डिस्टेंस, आफ्टर सर्टन गैप, द पोएट हैज अगेन यूज्ड इट, बट इन द फर्स्ट स्टंजा ही हैज यूज्ड इट एज एन अफर्मेटिव सेंटेंस, बट इन द लास्ट वन ही हैज यूज्ड इट एज एन इंटरोगेटिव, उसने क्वेश्चन यूज किया है. इज इट क्लियर? ओके, लेट्स कम टू दोज पॉइंट विच आई टोल्ड यू इन द क्लास, दैट यू हैव टू कीप इन माइंड वाइल गोइंग थ्रू एनी पोएम एंड यू विल गेट द आइडिया. सो बेटा, फर्स्ट ऑफ ऑल, हु इज द पोएट हु हैज रिटन दिस पोएम? एडगर एलन पो. एंड वट इज द नेम ऑफ द पोएम? अ ड्रीम विद इन अ ड्रीम. वट इज द राइम स्कीम? द राइम स्कीम इज ए ए ए बी बी सी सी डी डी B B E E F F G G G H H I I and B B. This is the rhyme scheme of the poem. And what are the rhyming words? Bro, now, avo, deem, dream, away, day, none, gone, seem, dream, roar, shore, hand, sand, creep, deep, weep, grass, class, save, wave, seem and dream. These are the rhyming words. Okay, let's come to the figurative devices, literary devices that the poet has used in this poem. And what is the purpose, what is the function of the literary devices, beta? It enhances the meaning of the poetry. Okay, it make it more easier for the readers to understand the feelings, emotions of the poet. Okay. So in the first line, let's come to this. Take this kiss upon the brow. अब बेटा ये इमेज एक क्रिएट करता है कि नहीं? कहता है मैं तुम्हारा माथा चूमना चाहता हूँ. ये एक इमेजरी क्रिएट करता है. सो किस अपॉन द ब्रो इज द एग्जाम्पल ऑफ इमेजरी. ओके, लेट मी जस्ट डू दिस सो दैट यू मे हैव गुड आइडिया. सो व्हाट ही सेज, Take a kiss upon the brow. This is imagery. How it is imagery, beta? Because it makes, it conveys the poet's idea, its feeling and emotions to us.
ये उसकी शिद्दत हमें बताता है उसके जज्बात की, ठीक है। सो एक इमेज भी क्रिएट करता है हमारे माइंड में। दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ इमेजरी। ओके, लेट्स कम टू द नेक्स्ट नेक्स्ट फिगर ऑफ स्पीच, दैट इज इन द फिफ्थ लाइन, दैट माई डेज हैव बिन अ ड्रीम। डेज डा साउंड, हैव बिन अ ड्रीम, डा साउंड, रिपीटिशन ऑफ कॉन्सनेंट साउंड, ओके, इन द सेम लाइन इज कॉल्ड एलिट्रेशन। रिपीटिशन ऑफ सेम साउंड इन अ वर्स ऑफ द पोएट्री इज कॉल्ड एलिट्रेशन। दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ एलिट्रेशन। सो इफ यू सी फर्दर, राइट द वेरी नेक्स्ट लाइन, येट इफ होप हैज फ्लोन अवे, बेटा डू यू थिंक दैट उम्मीद कभी उड़ी है? एवर डू यू थिंक दैट होप हैज फ्लोन अवे? सो व्हाट्स दिस? इट्स द अनदर पोएटिक डिवाइस दैट पोएट हैज यूज्ड टू कन्वे हिज आइडिया। इफ द होप हैज फ्लोन अवे, दिस इज पर्सोनिफिकेशन। व्हाट इज पर्सोनिफिकेशन? व्हेन ह्यूमन क्वालिटीज, ह्यूमन एट्रीब्यूट्स हैव बीन गिवन टू द things to the things other than human beings, इंसानों से हट के जब किसी चीज़ को इंसानी खूबियाँ दी जाती हैं उसे हम कहते हैं personification. So this is the example of personification. Okay, let's come to the next. What else? बेटा come to the last two lines, these lines. This and again this line, these are the lines that show the example of refrain. ये वाली वो तो personification के, ये refrain है कि ये repetition है इन lines की poem में. Is that clear to you? Okay, let's come to the next stanza, that is grains of the golden sand. You might have got the point. But what's this? This is the example of metaphor. Grains of golden sand. अब ये जो metaphor है कैसे है? Poet has used the metaphor of golden grains to relate life. अब life से इसको compare करता है, relate करता है. जैसे जिस तरह कहता है मेरे हाथों में ये जो सैंड है, रेत के ज़र्रात नहीं रहते ना, इसी तरह ही कहता है बेटा कि मेरे ये जो ज़िंदगी है इस पर भी इंसान की कोई ग्रिप नहीं है, इस रियलिटी पे, इस टाइम पे कोई ग्रिप नहीं है. अच्छा, एक तो ये हो गया मेटाफर. अब ये जो एग्जांपल है ये इमेजरी की भी है. इमेजरी, हाउ इट इज़ द एग्जांपल ऑफ इमेजरी? अब इमेजरी के ग्रेन्स ऑफ गोल्डन सैंड, आइडिया दे रहे हैं कि नहीं? आपके माइंड में एक पिक्चर बना रहे कि नहीं? एक गोल्डन सैंड कहता है ये जो रेत है ये साहिल की, ये मेरे हाथों में नहीं रुकती. एक इमेजरी है, अपने इमोशंस दे रहा है, ठीक है. देन बेटा दिस इज ऑल्सो सिंबल, ये सिंबॉलिक है. गोल्डन सैंड किस चीज़ की सिंबॉलिक है? एज द सैंड इट क्रीप्स डाउन, ही डजेंट हैव होल्ड ऑफ इट. This symbolizes the passing of time. ये वक्त के गुजरने को भी सिम्बलाइज करता है. जिस तरह हम बेटा रेत को अपने हाथ में काबू नहीं करके रख पाते, इसी तरह ही हम वक्त पे हमारी कोई ग्रिप नहीं है. टाइम वेट्स फॉर नन, वक्त किसी के लिए नहीं रुकता, वक्त गुजरता जाता है. सो ये सिम्बलाइज करता है किसको? टाइम को भी. नेक्स्ट एक एलिट्रेशन की एग्जाम्पल हमें मिलती है. अच्छा, वो क्या है? गा साउंड, ग्रेन का, एंड ऑफ गोल्डन. दिस इज एग्जाम्पल ऑफ एलिट्रेशन. इज इट क्लियर टू यू? ओके, एंड द नेक्स्ट लाइन, व्हाइल आई वीप, व्हाइल आई वीप, दिस इज अगेन एलिट्रेशन. बट वॉट? कॉन्सनेंट साउंड आर बींग रिपीटेड, सो इट इज कॉन्सनेंस, इट इज कॉन्सनेंस. समझ तो आई ही होगी बेटा, क्योंकि ये राइटिंग तो इस तरह की नहीं है. सो ये कॉन्सनेंस है, ठीक है. ओके, देन पिटीलेस वेव, अगेन इमेजरी. कहते हैं ये जो लम्हात हैं, ये जो चीज़ें हैं, इस पर मेरा कोई इख्तियार नहीं. ये नकाबले रहम जो हार्श रियलिटीज़ हैं, इन पर मैं कुछ नहीं कर सकता. सो दिस इज अगेन द एग्जांपल ऑफ इमेजरी. हैव यू गॉट द पॉइंट बेटा? ओके, लेट मी राइट इट. ये हमारी किसकी एग्जांपल थी बेटा? पर्सोनिफिकेशन की.
सोनिफिकेशन, ये इसलिए लिख रहा हूँ कि आपको याद रहे. अच्छा, देन हमारे पास दिस वॉज द एग्जाम्पल ऑफ इमेजरी. ओके, हैव यू गॉट द पॉइंट. अच्छा, फिर हमारे पास डेज एंड ड्रीम एग्जाम्पल ऑफ परसोनिफिकेशन. ये परसोनिफिकेशन की हमारे पास एग्जाम्पल थी और आई थिंक दिस इज एनफ. ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बेटा. व्हाट इज द टोन ऑफ द पोएम? बिफोर गोइंग टू द टोन, व्हाट इज द थीम ऑफ द पोएम बेटा? थीम ऑफ द पोएम इज फ्रस्ट्रेशन, नाकामी का इजहार करता है बेटा. लाचार है, नाकामी का इजहार करता है. ठीक है, दिस इज द थीम ऑफ द पोएम. द एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ एंड सॉरो ओवर द ट्रांजिएंट लाइफ आर द मेजर थीम्स इन द पोएम. अच्छा, जिंदगी में इस ये जो हमारी ट्रांजिएंट टेम्प्री लाइफ है, जो शॉर्ट लाइफ है, इसमें जो दुख है उसका इजहार करता है बेटा, डिसअपॉइंटमेंट शो करता है. ठीक है, दिस इज द थीम ऑफ द पोएम इज फ्रस्ट्रेशन एंड द एग्जिस्टेंस ऑफ लाइफ एंड सॉरो ओवर द ट्रांजिएंट लाइफ. दिस इज द थीम. अच्छा, देन अब इसको जब हम देखते हैं तो पोएट थ्रू आउट क्या करता है, डिसअपॉइंटमेंट हमें नजर आती है. सो टोन कैसी होगी बेटा? डिप्रेसिंग एंड कॉन्टेम्पलेटिव. फर्स्ट एंजा में वो डिप्रेस्ड है कि वो अपने बिलवड से या लव्ड वन से डिपार्ट हो रहे हैं. ही इज बिडिंग गुड बाय, वो उसे अलविदा कह रहा है. तो ये कैसा लम्हा है जिसमें वो उदास है. सेकंड में क्या करता है, वो रेत हाथ में उठा के उसके बारे में सोचता है. डिप्रेसिंग एंड कॉन्टेम्पलेटिव है कि नहीं बेटा? कॉन्टेम्पलेटिव कैसे है कि वो सोचता है कि क्या मैं इस रेत को ग्रिप नहीं कर पाता, क्या मैं इसको होल्ड नहीं कर पा सकता. सो टोन कैसी हमारे पास आ गई? डिप्रेसिंग एंड कंटेम्पलेटिव. इज दैट क्लियर? सो बेटा, दिस वॉज द ड्रीम. आई थिंक यू माइट हैव गॉट द पॉइंट. वट एवर आई वॉन्टेड टू कन्वे टू यू, आई माइट बी सक्सेसफुल इन डिलीवरिंग इट टू यू. जस्ट गो थ्रू द पॉइम. इफ़ यू हैव गॉट एनी प्रॉब्लम, एनी कन्फ्यूजन, यू मे आस्क मी इन द कमेंट्स. आई विल बी देयर टू असिस्ट यू, आई विल बी देयर टू आंसर योर क्वेश्चंस, योर क्वेरीज. एंड अगेन आई अपलोड द remaining notes of the next chapter. Okay, today you have to see those notes, you have to read those notes, and if you have got any problem you may ask me in the comments. Okay, till then take care of yourself. Go through the lecture. Till our further meeting, our further lecture, Allah Hafiz. God bless you.